प्यारी सी सुबह बारबी अपने पसंदीदा बगिया में घूमने गई। लेकिन ये कोई आम बगिया नहीं थी, यह एक जादुई बगिया थी जहाँ रंग बिरंगे फूल, चमकते हुए तितलियाँ और लंबे पेड़ थे जो धीरे धीरे अपनी बातें करते थे। जब बारबी बगिया में आगे बढ़ी तो उसने एक अजीब चीज देखी। एक तितली फूल पर बैठी थी, लेकिन यह कोई सामान्य तितली नहीं थी। इसकी पंखों में सारे रंग चमक रहे थे। बारबी ने झुककर तितली को देखा। तभी तितली ने अपनी पंख हिलाए और बोली, नमस्ते बारबी, मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी। बारबी चौंक कर बोली, तुम बात कर सकती हो? तितली हंसी और बोली, हाँ, और आज तुम्हारे पास एक खास ताकत है। तुम इस बगिया के सभी जानवरों को समझ सकती हो। बारबी बहुत खुश हुई। अब उसकी नजरें चारों ओर घूमने लगीं। तभी एक खरगोश सामने आया। बारबी, हमें तुम्हारी मदद चाहिए। इस बगिया में एक खजाना छुपा है और हम सब जानवर मिलकर ही उसे पा सकते हैं, खरगोश ने कहा। बारबी हैरान होकर बोली, क्या खजाना है? खरगोश मुस्कुराया और बोला, ये एक जादुई फूल है जो एक इच्छा पूरी करता है, लेकिन हम सबको मिलकर ही यह खजाना ढूंढना होगा। बारबी ने कहा, मैं तैयार हूँ, और उनकी जादुई यात्रा शुरू हो गई। इस रास्ते में एक गिलहरी भी मिली जो बहुत खुशी से बोली, मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें एक गुप्त रास्ता दिखाऊंगी। और वे दोनों एक छुपे हुए रास्ते पर चलने लगी। ऊपर एक बुद्धिमान उल्लू बैठा था जो उनसे रास्ते के बारे में संकेत देता था। कुछ समय बाद बारबी ने एक छोटे से पक्षी को देखा जिसकी पंख में चोट लगी थी। बारबी ने तुरंत पक्षी की मदद की। धन्यवाद बारबी, पक्षी ने खुश होकर कहा। बारबी को महसूस हुआ कि यह बगिया कितनी प्यारी जगह है जहाँ सभी जानवर एक दूसरे की मदद करते हैं। आखिरकार वे एक झील के पास पहुँचे जहाँ एक मेंढक अपनी कमल की पत्तियों पर बैठा था। सिर्फ वही लोग इस खजाने तक पहुँच सकते हैं जिन्होंने दूसरों की मदद की हो, मेंढक बोला। बारबी मुस्कुराई क्योंकि उसने सभी जानवरों की मदद की थी। जैसे ही वह आगे बढ़ी, झरना अलग हो गया और सामने एक जादुई फूल चमकते हुए दिखे। बारबी ने उस फूल को उठाया और उसे देखते हुए उसे एहसास हुआ कि उसकी इच्छा पहले ही पूरी हो चुकी है। उसने नए दोस्तों से मुलाकात की थी और एक जादुई साहसिक यात्रा की थी। बारबी ने अपनी इच्छा कही, मैं चाहती हूँ कि इस बगिया के सभी जानवर हमेशा खुश रहें। फूल चमकने लगा और पूरा बगिया और भी जादुई और खुशहाल हो गया। अब से बारबी अपने नए जानवर दोस्तों से मिलने हमेशा बगिया आती और साथ में और भी जादुई यात्राएं करती। इस तरह बारबी और उसके जानवर दोस्त हमेशा अपनी जादुई बगिया में खुश रहते हुए नए नए रोमांचक सफर करते रहे। Please subscribe and press the bell icon to get the latest videos.